कभी घर की छत पर सोए हैं आप? दौड़ती भागती दुनिया में हम घरों की छतों पर सोना भूल गए। अब हमारे कमरों में एयर कंडीशनर तो लगा है, लेकिन वो आराम तलब, वो बेफिक्री अब कहीं खो गई है। मैं अब भी याद करता हूँ गाँव को, तो सोचता हूँ कि छत पर होते तो कितने मजे होते। सच कहा है किसी ने, तरक्की आपसे बहुत कुछ छीन लेती है।